जी, मेरा नाम कृष्ण कुमार है, मैं उन्नाव का रहने वाला हूँ। मुझे पहले खर्राटे आते थे और रात में सोने में प्रॉब्लम होती थी। वाइफ कहती थी कि खर्राटे आपको आते हैं, जिससे घर में किसी किसी को परेशानी होती थी। मैंने डॉक्टर साहब से ऑपरेशन कराया तो वो खर्राटे जो है समाप्त हो गए हैं। अब पूर्ण रूप से नींद आ रही है। तब्येत ऐसा जो ना